जरा उस शैतान बिल्ली को देखो, उसने हड्डी चुरा ली। अब कुत्ता उसके पीछे भाग रहा है। पकड़ सको तो पकड़ लो। ये केला बहुत मीठा है, चाहिए क्या? हाँ, दे दो। ले लो। पकड़ नहीं पाया। तुमने सारा मक्का क्यों खा लिया? मैंने नहीं खाया, इसने खाया। मेरे पे इल्जाम मत लगाओ। देखो मगरमच्छ को कितना गुस्सा आ रहा है। चुप कर बंदर, नहीं तो तोता हूँ मैं तोता, जंगल का राजा। आओ सब मिलके नाचें, बजाओ ये बाजा। बंदर ने साइकिल चलाने की कोशिश की, लेकिन वो गिर गया। भालू ने देखा। क्या कमाल का करतब दिखाया है। जमीन चूम ली हमारे हीरो ने। मूर्ख भालू। पकड़ा गया। ऊंट राजा, क्या तुम थोड़ी देर के लिए अपना नाचना बंद कर सकते हो? हम बात करने की कोशिश कर रहे हैं। अरे उल्लू भाई, जिंदगी ही एक डांस है। जंगल में मंगल है, नाचो गाओ सब झूमो। देखो, ये कैलकुलस उतना मुश्किल नहीं है जितना तुम सोचते हो। बस इस सूत्र का प्रयोग करो। पर ये पेंसिल, अरे नहीं। धीरे प्यारे, तुमने मुझे मूर्ख बनाने की सोची थी क्या? ये तो चीटिंग है। हर बार आप ही जीतते हैं। अरे उल्लू भाई, क्या हम जादू से गाजर उगा सकते हैं? देखो ऐसे। धैर्य रखो छोटे खरगोश। मैंने तुमसे कहा था कि सीधे रास्ते जाओ, लेकिन तुम कभी मेरी सुनते ही नहीं। हाँ उल्लू भाई, गलती हो गई। अब क्या करूं? पकड़ सकते हो तो पकड़ लो। बंदर ने केले का छिलका रखा और ये शेर फिसल गया। कितना मजेदार है। अरे ये केला खाओ, बहुत मीठा है। तो कैसा लगा गिरना? बहुत मजेदार।